महिंद्रा 265 DI 2014 मॉडल, कीमत 3,90,000 रुपये। न्यू लैंड 3630 2012 मॉडल, 4,30,000 रुपये कीमत। SC 350 2013 मॉडल, 2,85,000 रुपये कीमत। जॉन डियर 5042 2013 मॉडल, कीमत 3,75,000 रुपये। सोनालिका, इस पे मॉडल नहीं लिखा। पावर ट्रैक चैंपियन 2010 मॉडल, 3,25,000 रुपये कीमत। स्वराज 2015 मॉडल, कीमत नहीं लिखी भाई इस पर। सोनालिका 750 2014 मॉडल, कीमत 4,55,000 रुपये कीमत। ये सोनालिका 2017 मॉडल है और 5,35,000 रुपये कीमत। सोनालिका 750 2015 मॉडल, कीमत 4,10,000 रुपये। अर्जुन 445 2004 मॉडल, कीमत 2,25,000 रुपये। ये ट्रैक्टर है भाई। और इधर ये फार्म ट्रैक मॉडल और कीमत नहीं लिखी इस पर। ये फार्म ट्रैक 2018 मॉडल, कीमत 4,40,000 रुपये। ये पावर ट्रैक 2008 मॉडल, कीमत 2,70,000 रुपये। ट्रैक्टर मंडी फतेहाबाद